सीमा सुरक्षा दलाचा एकसष्ठावा स्थापना दिवस सोहळा आज गुजरातमधल्या भूज इथं आयोजित करण्यात आला आहे या कार्यक्रमाला केंद्रीय गृहमंत्री अमित शहा उपस्थित आहेत यावेळी त्यांनी संचलनाची पाहणी करून मानवंदना स्वीकारली आर से लैस तथा मरीन व क्रीक सुरक्षा के लिए विशेष रूप से प्रशिक्षित और तटीय सुरक्षा के लिए प्रतिबद्ध बीएसएफ के मरीन डाइवर्स और यह है मैन एंड मशीन के अद्भुत तालमेल का यह अनूठा प्रदर्शन पृष्ठभूमि में भारतीय पुलिस बलों को मरीन पुलिसिंग में प्रशिक्षित करने में अग्रणी संस्थान नेशनल एकेडमी ऑफ कोस्टल पुलिसिंग को सजोए फ्रंटियर झांकी अगली झांकी मंच की जांक। और अग्रसर सीमा सुरक्षा बल वाटर विंग की जलीय सीमाओं पर तैनात सबसे बड़े फ्लोटिंग बीओपी को दर्शाती कमान संभाली है श्री सुरेंद्र कुमार डिप्टी कमांडेंट व इंस्पेक्टर हितराम चौकन ने उल्लेखनीय है कि इस प्रकार के फ्लोटिंग बीओपी को बंगाल के सुंदरवन तथा गुजरात के अति संवेदनशील सरप्री के क्षेत्र में तैनात किया गया है परेड मध्ये देशातील बारा राज्यांच्या तुकड्यांचा सहभाग असून यामध्ये जम्मू काश्मीर पंजाब राजस्थान गुजरात दक्षिण बंगाल उत्तर बंगाल गुवाहाटी मेघालय त्रिपुरासह आणखी इतर राज्यातल्या तुकड्यांचा समावेश आहे या परेडमध्ये महिला अधिकारी देखील सहभागी होत आहेत 135 बीजे एयरक्राफ्ट तथा मी 17 वी 5 के साथ अग्रसर बीएसएफ एस एयरविंग की ये झांकी राष्ट्र की सेवा व समर्पण के 55 वर्ष नेतृत्व कर रहे हैं श्री प्रभात सिंह सिरोही असिस्टेंट कमांडेंट पायलट आठ एयरविंग बेस 22 विमान और हेलीकॉप्टर परिचालन में अग्रणी बी का एयरविंग जिसकी स्थापना 1 मई उन्नीस को हुई थी और अब आपके समक्ष सामरिक दृष्टि से अत्यंत महत्वपूर्ण भारत दौरा ऑस्ट्रेलियन परराष्ट्र मंत्री पेनी वोम